बारिश से फसल को हुए नुकसान को लेकर कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कहा, आकलन कर किसानों को क्षतिपूर्ति दी जाएगी। तेज हवाओं संग गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश हुई। इस दौरान कुछ जगहों पर ओलावृष्टि भी देखने को मिली। तेज आंधी से कई जगह पेड़ों की डालियां टूटकर गिर गईं। बेमौसम बारिश से किसानों को काफी नुकसान हुआ है। इसको लेकर उत्तर प्रदेश सरकार के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने कहा कि किसानों के नुकसान का आकलन किया जा रहा है। इसके आधार पर किसानों को क्षतिपूर्ति दी जाएगी। राज्य सरकार सभी किसानों के साथ है, उन्हें हर संभव मदद की जाएगी। बारिश होने के नाते के कारण 10 लोगों की असामयिक मृत्यु हुई है, जिसके लिए हम सब उनके प्रति जो है वो अपनी ओर से श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और हम सब दुखी हैं इस अकाल मृत्यु से। लेकिन उस ऐसे प्रकरण में माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो मृत किसान हैं उनको 4 लाख रुपए उनके परिवारजनों को सहायता दिए जाने का निर्णय किया है और सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि अविलंब उनके खातों में 4-4 लाख रुपए उनके परिवारजनों को भेजे जाएं। तो आज से वो कार्रवाई प्रारंभ हो जाएगी। 4 जनपदों के भीतर बरसात से क्षति होने की सूचना प्राप्त हुई है, वहाँ के जिलाधिकारियों ने दी है। उस संदर्भ में भी उसका परीक्षण कराया जा रहा है और खास ये विशेष रूप से जो ललितपुर, अंबेडकर नगर, बुलंदशहर और प्रतापगढ़, तो वहाँ जो क्षति का आकलन होगा उसके आधार से उनको क्षतिपूर्ति दी जाएगी। राज्य सरकार सभी किसान भाइयों के साथ है और उनको हर संभव सहायता करने के लिए जो मापदंडों के भीतर है उसको करेंगे। प्रधानमंत्री फसली बीमा योजना के भीतर जिन किसानों ने रबी के भीतर अपना इंश्योरेंस कराया हुआ है, मैंने आज निर्देश दिए हैं कि उन कंपनियों के साथ हमारे एसीएस लखनऊ में बैठक करेंगे और बैठक करके उनको भी निर्देशित करेंगे कि वो उन इलाकों में जिन किसानों की क्षति हुई है उनका सर्वे करें और सर्वे करके जो है जो आकलन आएगा उसके हिसाब से उनको क्षतिपूर्ति प्रदान किया जाएगा। जिन जनपदों में कुछ जनपदों के भीतर ओला के कारण क्षति हुई है तो वहाँ के किसान व्यक्तिगत रूप से जो है वो सूचना बैंक को और वहाँ जो कंपनी जो जिसने किसानों का फसली बीमा प्रधानमंत्री फसली बीमा के अंतर्गत बीमा कराया है उनको वो व्यक्तिगत एप्लीकेशन लगा करके सूचना देंगे तो उनके खेत का भी निरीक्षण होगा, क्योंकि ये कोई मास लेवल पर नहीं हुआ है, कुछ जगहों पर छिटपिट हुई है। तो जहाँ पर प्रभावित हैं और जो नियमित किसान हैं वो इस बारे में 78 घंटे के भीतर ही 72 घंटे के भीतर ही वो बैंक और इंश्योरेंस कंपनी को और या उनके कॉल सेंटर पर